से ये है वो है। आज एक 10-12 दिन पहले एक पुलिस वाले का फोन आया, तेरी माँ चोद दूंगा, बहन चोद दूंगा, ये कर दूंगा, वो कर दूंगा, तेरी औरत को बेच, ऐसा कर, घर बेच, जमीन बेच। और मेरा जिंदाबाद, ठगी पीड़ित की आवाज जिंदाबाद, जिंदाबाद, इंकलाब जिंदाबाद, इंकलाब जिंदाबाद, इंकलाब जिंदाबाद। जय हिंद। हम अगला प्रोग्राम जो रख रहे हैं, हमारे जो चिटफंड संबंधित लड़ाई चल रही है शासन से, तो वो अंतिम पड़ाव पर है, लेकिन अभी हमारा पूर्ण निदान नहीं हो पा रहा है। तो इसके लिए हम संगठन एक प्लान बना रहा है, विचार चल रहा है उस पर। उसी के विषय में आज हमने मीटिंग रखी है। हम देवास से भोपाल तक पद यात्रा निकालना चाहते हैं। उस पद यात्रा के माध्यम से हम सीएम साहब को ज्ञापन देना चाहते हैं कि साहब, हम इतने पीड़ित हो चुके हैं, हमारे साथी होन, और हम ये पद यात्रा के माध्यम से आप तक आए हुए हैं और आपको ज्ञापन देना चाहते हैं। मध्य प्रदेश के जितने भी ठगी पीड़ित परिवार के लोग हैं, उनका जो पैसा है और जो परेशानी आ रही है, हमारे लोग आत्महत्याएं कर रहे हैं, आप इस पर विचार कीजिएगा। और हमारे जो साथी हैं ठगी पीड़ित परिवार का, उनका जो आपने कंपनियां शासन ने बंद करी है, आप उसका निदान कीजिएगा और उनका पेमेंट उन्हें लौटाइएगा। आप किसी प्रकार से पेमेंट लौटाइएगा। इस पर आज हमारी मीटिंग है। तो हमारा जो प्लान है, अगला पदयात्रा के माध्यम से हम शासन को अवगत कराना चाहते हैं कि हम आप तक आए हैं और हमने बहुत सारे निवेदन आवेदन आपसे कर चुके हैं। हमारी अंतिम यात्रा पदयात्रा है। उसके बाद हम चक्का जाम के बारे में सोचेंगे, हम फिर सड़क पर आएंगे, चक्का जाम भी करेंगे। हमारी अंतिम लड़ाई यही रहेगी। और हम शासन से, प्रशासन से, सरकार से यही चाह रहे हैं कि जितनी जल्दी हो सके आप हमारे ठगी पीड़ित परिवार के साथियों की मांग को स्वीकार करें। उन्होंने पैसा जमा किया और इस संगठन की आवाज़ के माध्यम से हम सरकार से हमारी मांग कर सकते हैं और हमारा निदान अवश्य होगा। लेकिन आप अगर सोचते हो कि हम घर बैठे बैठे ही पूछते रहें कि क्या हुआ, कुछ नहीं हुआ, होगा या नहीं होगा, इससे काम होने वाला नहीं है। साथियों, मेरा आपसे पुनः निवेदन है कि आप संगठन में शामिल हो, एक दूसरे की ताकत बने। जब तक हम संगठित नहीं होंगे, एक दूसरे मजबूत नहीं होंगे, तब तक हमारी समस्या का निदान होने वाला नहीं है। आज हमारी मीटिंग का यही उद्देश्य था। मेरे साथी उपस्थित है, आदरणीय पटेल साहब उपस्थित है। अगली बात हमारे पटेल सर, आपका नाम और पद? मेरा नाम कमल किशोर कुंडल है। मुझे के कुंडल के नाम से पहचानते हैं। मैं संगठन में प्रदेश का राष्ट्रीय प्रवक्ता हूँ। वंदे मातरम, वंदे मातरम, वंदे मातरम, इंकलाब जिंदाबाद, इंकलाब। जो आज कोई आदमी ऐसा अपने दिमाग में लेकर मतलब इन चीज को नहीं सोचता है कि यार ये लोग जो हमारे साथ में हमारे लिए लड़ रहे हैं, तो हम इनके साथ में खड़े होकर कम से कम एक मीटिंग के लिए तो थोड़ा समय दें हम। या हमारा जो भोपाल जाने की जो हम प्रक्रिया चलाने की सोच रहे हैं, मन के अंदर विचार कर रहे हैं ऐसा, तो हमारे को जैसे 5 पड़ाव रहेंगे, तो 5 ही पड़ाव के आदमी अगर यहाँ होना जरूरी थे। आज की मान लो फर्स्ट टाइम हम सोनकच पहुंचे। सोनकच वाले की गतिविधि बनती है कि वो कुछ 15-20 किलोमीटर आगे किसी जावर मेतवाड़ा के लोगों से संपर्क करें, वो उनसे उस टाइम से मतलब कि हमारी एक व्यवस्था बनेगी और सरकार को भी बहुत बड़ा मैसेज पहुंचेगा इस चीज़ का। तो मैं सभी से निवेदन करना चाहता हूं कि जो जहां तक भी इस न्यूज़ को भेजेंगे, एक दूसरे को वायरल करेंगे, तो ये आगे भोपाल तक हमारी जो है लीड यहाँ से बनती चली जाएगी। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत। सर, राज भारती हूँ, मैं ठगी पीड़ित हूँ। मैं अपने बड़े ऊपर वाले जो थे उनके कहने पे GN डेयरी में काम किया, रिलायबल में काम किया, जी लाइव में काम किया, श्री विघ्नेश टाउन में काम किया। आज लोगों का फ़ोन मेरे पास आते हैं, ऊपर वाले को मैं बताता हूँ, बोलता हूँ तो कहाँ पैसे है, ये है वो है। आज एक 10-12 दिन पहले एक पुलिस वाले का फ़ोन आया, तेरी माँ चोद दूंगा, बहन चोद दूंगा, ये कर दूंगा, वो कर दूंगा, तेरी औरत को बेच, ऐसा कर, घर बेच, जमीन बेच। और हमारा पैसे दे। हम कैसे, हम तो हाथ सूखे बाबा भूखे मेहनत करने वाले हैं, मजदूर लोग हैं, अब हम कहाँ से ला के दें। सर, इसका कुछ जल्दी से जल्दी निराकरण हो, बस यही हमारी आपसे हाथ जोड़कर प्रार्थना है। सर, कैसे भी करके हमारे ठगी पीड़ित भाइयों को हमारा पैसा हमें मिले। हम न किसी से भीख मांगते, हम हमारा हक मांगते। बस यही आपसे सीनियर लोगों से हमारी निवेदन है।